हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लर्निंग विद श्वेता। मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। सो इन माय फर्स्ट वीडियो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द फोनेक्स विच आर कॉल्ड सॉफ्ट साउंड ऑफ द अल्फाबेट, जिन्हें हम लोग सॉफ्ट साउंड अल्फाबेट कह रहे थे। स्पेशली पेरेंट्स से हैं ये वीडियो उनके लिए, ताकि वो खुद आप समझ सके कि हमारे 26 लेटर्स 44 साउंड्स क्रिएट करते हैं। इज़न्ट इट अमेजिंग? यस इट इज। 26 लेटर्स से हमारे 44 साउंड्स क्रिएट होते हैं, ना कि सिर्फ 26 साउंड्स। अब आपने फोनिक्स में 26 लेटर्स के शॉर्ट साउंड सुने होंगे। फोनिक्स में सिर्फ 26 लेटर्स के 26 साउंड होते हैं, पर वो कौन से 44 साउंड्स हैं जो कि 26 लेटर खुद प्रोड्यूस करते हैं, इसके बारे में हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। सो लेट्स स्टार्ट अवर वीडियो। ये वीडियो मैंने खासकर पेरेंट्स और मॉम्स आपके लिए बनाई है, ताकि आप जब अपने बच्चे की अच्छी रीडिंग चाहते हैं तो उसके लिए आपका खुद का नॉलेज होना बहुत जरूरी है। तो दिस वीडियो इज स्पेशली फॉर यू। सो लेट्स स्टार्ट। देयर आर 26 लेटर्स। 26 लेटर्स में हम सबसे पहले बच्चे को 5 वॉवल्स होते हैं, दैट आर A-E-I-O-U, एंड एक्सेप्ट दीज 5 लेफ्ट वन आर 21 letters and these are called consonants. इन्हें हम consonants कहते हैं। जो आपके 5 vowel letters होते हैं, सबसे पहले इनका साउंड ही पढ़ाया जाता है, इसलिए सबसे पहले इनके साउंड्स को जानना बहुत जरूरी है। 5 vowel sounds हमारे 19 vowel sounds, different 19 vowel sounds क्रिएट करते हैं। So let's start. First is 6 short vowel sounds. Short vowel sounds क्या होते हैं? Short vowel sounds जो कि हमारे phonics होते हैं। Then here come long vowel sound. Long vowel sound वो होते हैं जो आपके A-E-I-O-U को A-E-I, इनका जो नाम है, जिस तरह हम इन्हें बोलते हैं A-E, तो साउंड भी यहाँ पे A नहीं A निकलेगी, वो long vowel sound हो गया। Then we come to there are 5 R control vowel sounds. R control vowel sounds होते हैं, जैसे कि आप जो R के साथ इन सारे vowels का क्या प्रोनाउंसिएशन होगा उसके बारे में होते हैं R control vowel sounds. Then there are 2 diphthong vowel sounds. Diphthong vowel sounds सिर्फ 2 होते हैं जो O के साथ लग के हमारे वो साउंड्स निकलते हैं। वो कौन से होते हैं वो मैं अपने आगे वाले वीडियोस में बताऊंगी, उसके लिए आप मेरा आगे की वीडियोस देखिएगा। Now we come to the consonant side. As I said, 21 consonants are there, but they produce 25 consonant sounds, यानी कि 25 consonant sounds 21 consonant से निकलते हैं। So 5 vowel letters produce 19 vowel sounds and 21 consonant letters or consonants alphabet creates 25 consonant sounds. What are these? There are 18 consonant sounds. कॉन्सोनेंट साउंड्स वो होते हैं जो कॉन्सोनेंट के तरह ही सिमिलर, जो आप लोग फोनिक्स में पढ़ते हैं या फोनिक्स में हमने पहले बताया था, बी ब सी क, जो उनका खुद का साउंड जो फोनिक्स में नॉर्मली पढ़ते हैं वो साउंड कैसे निकलता है। कई बार होता है ब डबल बी होता है, वहां पे भी बा होता है, और सिंगल बी होता है, वहां पे भी बा होता है। तो मतलब कहने का ये है आपका कि दैट एग्जैक्टली वही साउंड जो कॉन्सोनेंट के ही साउंड निकलते हैं, उन्हें हम लोग कॉन्सोनेंट साउंड्स कहते हैं। नाउ वी कम टू द डायग्राफ एंड वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, डायग्राफ साउंड्स। डायग्राफ साउंड्स क्या होते हैं? वो ये साउंड्स होते हैं जब 2 लेटर्स, देयर आर 7 डायग्राफ साउंड्स होते हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी रीडिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए। जब आपका सपोज देयर आर कॉन्सोनेंट्स लाइक एस एंड देयर इज कॉन्सोनेंट एच। एस का साउंड सा होता है, सपेरे वाला सा, और एच का साउंड हा होता है। लेकिन जब सा और हा दोनों मिलते हैं तो उनका अलग अलग साउंड सह नहीं निकलेगा, बल्कि शाह हो जाएगा। इसी तरीके से टी आई, टी टा होता है, आई अ होता है, लेकिन जब टी आई को हम लोग मिलाते हैं तो कई जगह आपने वर्ड पढ़े होंगे, मेंशन, स्टेशन, इसमें टी आई ओ एन आता है, वहां पे टी आई का साउंड श यानी शलगम वाला शा निकल रहा है। तो वो होते हैं डायग्राफ साउंड। डायग्राफ साउंड्स वो होते हैं जब आपके 2 इंडिविजुअल अलग अलग, मतलब आपकी कॉन्सोनेंट या लेटर साउंड्स जो होते हैं, लेटर्स, वो मिल के कोई तीसरा साउंड क्रिएट करते हैं, नया साउंड, उसे हम लोग डायग्राफ साउंड्स कहते हैं। नाउ
वी कम टू द 6 शॉर्ट वॉवल साउंड्स। मैं बहुत जल्दी जल्दी वीडियो थोड़ा शॉर्ट रखना चाहती हूँ ताकि आपको बहुत प्रॉब्लम नहीं हो इसे देखने में भी या इसे समझने में, इसलिए मैं बहुत शॉर्ट में बता रही हूँ। आगे के वीडियोस में इन्हें मैं लेंदी फॉर्म में या इसे एक्सप्लेन करके बताऊंगी हर एक पार्ट को। सो लेट्स स्टार्ट। व्हाट आर 6 शॉर्ट वॉवल साउंड्स? लाइक ए एप्पल, ए यहाँ पे कैट, एट की आवाज आ रही है। नाउ ई शॉर्ट वॉवल साउंड्स इज ए, हम लोग फॉर्म पढ़ते हैं ई ए, लाइकवाइज ई ए एग, ई ए। अब यहाँ आप देखेंगे ई ए, यहाँ पे ई के साथ ए लग के भी साउंड, ई का जो सॉफ्ट साउंड होता है वो आ रहा है, ये समझाना चाहती हूँ। ओके, नाउ हियर इज आई ई, इंक, आई ई बिजी। नाउ आपने देखा होगा यहाँ पे बिजी है, बिजी में यू लगा है लेकिन इसका साउंड अ नहीं ई निकल रहा है, तो ये बिजी, फजी, ऐसे कई वर्ड्स होते हैं। नाउ यू कैन सी ओ अ, ओ अ, यही हम लोग पढ़ते हैं अपने, तो ओ अ ऑरेंज, ओ अ वॉश। अब यहाँ पे ए है लेकिन साउंड तो अ का निकला है। नाउ व्हाट यू का साउंड होता है अ, यू का फोनिक साउंड होता है अ। अब ये अ कब कब आता है आपका? MUG मग, तो यहाँ पे यू के लिए अ। पर डबल ओ, BLOOD ब्लड, अदर एग्जाम्पल्स और ले लेते हैं, FLOOD फ्लड। डबल ओ ऑल्सो क्रिएट द साउंड अ, इसको भी हम अ की तरह पढ़ेंगे। नाउ डबल ओ, यहाँ पे आपने देखा अ है लेकिन वैसे डबल ओ की छोटा ओ का साउंड आ रहा है यहाँ पे, तो ये भी एक साउंड है। डबल ओ का वो होता है छोटा उ, बुक, हुक, दिस, पुल, फुल। नाउ वी कम टू अवर 6 लॉन्ग वॉवल साउंड्स। व्हाट आर दीज? वो क्या होते हैं? अब मैंने आपको बताया था कि लॉन्ग वॉवल साउंड्स वो साउंड्स होते हैं, लॉन्ग साउंड ही वो होता है कि जब अल्फाबेट का सिमिलर साउंड निकलता है। लाइक अगर आपका ए है तो ए ही साउंड निकलेगा, ई का ई निकलेगा, आई का आई निकलता है, ओ का ओ निकलता है, लेकिन यहाँ पे कॉम्बिनेशंस अलग वॉवल्स के होंगे। लेट्स सी हाउ इट इज। लाइक ए टेबल, ए ब्रेक, ए टेबल ब्रेक। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं ए की आवाज आ रही है, ए नहीं हो रहा है, ए ही हो रहा है। नाउ लाइकवाइज ई टीथ, सीट। Now EA combination also produce the sound of E, long sound of E. I, हम I को क्या बोलते हैं? I, PIE, पाई। अब यहाँ पे IE नहीं है, I है, ये लॉन्ग साउंड हो गया। फ्लाई, यहाँ पे Y का साउंड जो है वो भी I निकल रहा है। ओके, आगे के वीडियोस में हम कुछ ऐसे वर्ड्स, बहुत कॉमन वर्ड्स हैं जिनमें हमारा कहाँ पे आई का साउंड आई निकलेगा और कहाँ पे वाई का साउंड, ऐसी कई वीडियोस में आगे डालने वाली हूँ। सो फॉर प्लीज टू वॉच दोज वीडियोस प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल। सो नाउ ओ गोट, ओ ए साउंड क्रिएट्स ओ। स्नो, OW ओ, स्नो। नाउ यू फ्यू, यू। Now here is also a long sound of double O, ऊ। इसलिए हमने पहले पढ़ा था आपका शॉर्ट साउंड ऊ, यहाँ पे डबल साउंड है ऊ। मून, शू। ओके, नाउ एज आई से आर कंट्रोल साउंड्स क्या होते हैं आपके? आर कंट्रोल साउंड्स होते हैं 5 होते हैं बेसिकली, ए ओ यू ए आई आर और ई ए, ये होते हैं आर, कार, पार्क। और मैंने हिंदी में स्पेशली लिख रखा है ताकि आप उसको उसमें प्रोनाउंस करा दें। और, OR और। कॉर्न, हॉर्न। UR, BU साउंड अर का है लेकिन कौन कौन से कॉम्बिनेशन से निकलेगा वो आप देख सकते हैं। बर्ड, BIIRD बर्ड, VERB वर्ब। यहाँ पे सब लेटर्स डिफरेंट कॉम्बिनेशन देखिए, यू के साथ आ रहे, आई के साथ आ रहे, ई के साथ आ रहे, लेकिन साउंड अर का निकल रहा है। नाउ दिस इज देयर एयर, AIR एयर। Fair, pair, square. Now here is ARE also produce the same sound, air, square. अगर बच्चे को ये सब जो आ जाएंगे तो आपका उन्हें अच्छे से रीडिंग करना भी बहुत ही जल्दी आ जाएगा। बट स्टेप बाय स्टेप में वीडियोस डालूंगी कि पहले आपको क्या करना है। सबसे पहले फोनिक्स करने, फिर खुद ये समझना है, उसके बाद क्या आते हैं हम लोग CVC वर्ड पे आएंगे, तो उसका वीडियो मैं आगे डालूंगी। नाउ दिस ईयर, EAR ईयर। फियर, पियर, deer, double E also creates the sound ear.
Now we come to the two diphthong sounds. What are two diphthong sounds? Two diphthong sounds are oi and ou, oi and au. Song sound क्या है आप वो हिंदी में देखिए, oi and au, oi au. कैसे कैसे प्रोड्यूस होते हैं? ओ आई ओ वाई, इन दोनों को ही हम लोग ओय प्रोड्यूस करते हैं, ओ आई एंड ओ वाई, ओय. ओ यू ओ डब्ल्यू, दोनों का साउंड होता है आओ, आओ, आओ. Now we come to our 18 consonant sounds. 18 consonant sounds. What are there? There are 18 consonant sounds. 1. B, but, B, rabbit. D, the, dog. D, the, ladder. Double D also produce the same sound, the. F, for, fish. F, for, photo. Now here you can see PH. PH also create the sound for. G, g, girl. G, g, egg. H, H, her, hat. H, her, who. अब देखिए यहाँ पे W H जो है वो भी ह का साउंड क्रिएट करता है. कहाँ कहाँ करता है वो हम लोग आगे जानेंगे. सो J, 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 ja, juice. J, j, giraffe. J, j, giraffe. K, k, kite. K, k. अब यहाँ स्कूल. C, H प्रोड्यूस कर रहा है का साउंड. L, l, lion. L, l, bell. M, m, man. M, m, hammer. मैंने यहाँ पे हर साउंड के नीचे कुछ एग्जाम्पल्स इसलिए लिख दिए ताकि आपको क्लियर हो जाए कि कौन कौन से कॉम्बिनेशन से कौन कौन से साउंड निकल सकते हैं. नहीं अगर माँ है तो वो माँ में भी माँ निकलेगा और डबल माँ है तो भी माँ निकलेगा. L है तो भी ला है और डबल L है तब भी ला है. N, न, nest. N, न, no. K, N, combination of no. K, N all mostly produce the sound na, like knife, no, like this. Okay, knee, है ना. तो P, P, per, pear. P, per, apple. R, ra, rat. R, ra, W, R, yes, ra, W, R का combination भी ra का sound produce करते हैं, like right, wrong. These like S, sir, sun. S, sir, circle. Now here C sounds also produce the sound sir. T, t, tiger. T, t, button. V, v, van. V, v, off. Off. Now W, W, wa. हम लोग पढ़ते हैं phonics में W, wa. Wa, water. W, wa, whale. Now यहाँ पे आपने देखा है WH का साउंड वा कर रहा है, लेकिन आगे और भी साउंड्स आप जानेंगे कि WH के और क्या साउंड्स हो सकते हैं. Y, ya, yak. Y, ya, yellow. Z, z, zebra. Z, z, cheese. अब यहाँ पे देखेंगे आप Z का साउंड z होता है, लेकिन वो यहाँ पे चीज SE में भी z का साउंड आता है. Okay. Now we come to our last but not the least and very important part, that is digraph sounds. 7 digraph sounds are there. इस पे मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी क्योंकि ये एक लेंदी टॉपिक है और थोड़ा सा ट्रिकी है, पर इसकी नॉलेज होना बहुत मस्ट है. So there are 7 diphthong sounds, that is C, H, ch. आपने देखा है C का इंडिविजुअल साउंड होता है क का और H का ह का, बट मिलते हैं तो बनाते हैं तीसरा साउंड, that is ch. That is called digraph. तीसरा साउंड निकालते हैं जब 2 लेटर्स. Chair, touch. S, H, sh, ship, station. T, I, O, N. As I told you, T, I, sh का साउंड निकाल रहा है. T, H, T, H. Both side there is T, H, T, H, but this T, H is called tha, and this T, H produce the sound the. Thong, with, that, they, the, then. Yes. Now WH, as you see वहां पे पहले हम लोगों ने देखा है कि WH साउंड वाह क्रिएट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे WH साउंड वह, ये है डाइग्राफ साउंड, क्योंकि यहाँ पे W और H मिलके बिल्कुल ही इंडिविजुअल साउंड निकाल रहे हैं वह का. वह वह एक नया वर्ड बन रहा है. What, when, where. Now NG, अंग, sing, thing. Last ZH, शाह. अब देखिए कितना ही हुआ है, हम लोगों का भी पता ही नहीं चल पाता है, मोस्टली लोगों को नहीं पता है कि शाह का भी एक साउंड होता है. किस कॉम्बिनेशन से बनता है? SI को भी हम लोग ज्यादातर शाह का साउंड होता है, लाइक विजन. कौन से वर्ड्स में बनना है वो डिफरेंट है, क्योंकि इंग्लिश तो देखिए बहुत वास्ट है, बहुत वास्ट. मैं एक वीडियो में आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगी, बट येस कोशिश करूंगी कि और अपने आने वाले वीडियोज के थ्रू मैं आपको कंप्लीट नॉलेज दे पाऊँ. विजन,
जो. सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो. ये थे हमारे 26 अल्फ़ाबेट से निकलने वाले 44 साउंड्स. जितने भी पॉसिबल हो सके मैंने सब आपको दिखाए हैं. इतने ही साउंड निकलते हैं. इन साउंड्स को हम लोग इलेबोरेट फॉर्म में एक्सप्लेन करूँगी मैं आने वाले वीडियोज़ में. तो उसको देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, एंड इफ़ यू लाइक माई videos, please give me a thumbs up and please click the notification button for my new and more videos. Okay, thank you. Bye bye. Happy parenting.